If you love your country, you will press the bell icon right now. Press it. अबे दबा दे. Who's that Pokemon? I wanna be the very best. Hey, what's up YouTubers, how's going on there? और आज हम बात करने वाले हैं हीरो RNT, एक डीजल वर्जन स्कूटी जो तो मुझे देखने में बहुत ज़्यादा बदसूरत लगती है। पहले तो मुझे लगा कि ये पॉकीमॉन है और ये पॉकीमॉन का कोई नया व्हीकल है, उसी में आएगा, बट मुझे बाद में पता लगा कि ये एक्चुअली में एक एक्टिवा है जो आई थिंक 2019 या 20 में हीरो लॉन्च कर सकती है। RNT में डिटैचेबल LED हेडलाइट है और इसका इंजन जो है एक जनरेटर की तरह दूसरी डिवाइसेस को पावर देने के लिए यूज़ कर सकते हैं। स्कूटी है कि जनरेटर है? 150 सीसी का इंजन है, 13 हॉर्स पावर है और 6 स्पीड गियर बॉक्स है और इसमें i3S टेक्नोलॉजी यूज हुई है जो स्प्लेंडर iSmart में भी हुआ था। और जो इसकी लुक्स है मुझे तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। मुझे लगता है कपिल शर्मा वाला डायलॉग बोलना पड़ेगा, आपका मुंह मुझे बिल्कुल नहीं पसंद आया। और एक्चुअली गलती इसमें हीरो की तो है ही है, साथ में उस डिज़ाइनर की भी है जिसने इसको डिज़ाइन किया है। एक्चुअली इसका जो पीछे का हिस्सा है, मतलब इसका जो फ्रंट जो मड गार्ड है उसे छोड़ दो तो जो बाकी का हिस्सा है ये किसी एक पुरानी स्कूटी से उठाया गया जो पहले चलती थी, जो इंडोनेशिया में भी अभी चल रही है। अगर यही हाल रहा हीरो का तो मुझे नहीं लगता ये ज़्यादा देर टिकेंगे। इनकी जो नैया जो स्प्लेंडर और पैशन ने बचा के रखी है वो भी देखना डूब जाएगी। और मैं नहीं चाहता कि ये हो, क्योंकि हीरो भी मेरा फेवरेट ब्रांड है और मैं चाहता हूँ कि ये तरक्की करें, बट नई बाइक्स के साथ, ना कि ऐसी पॉकीमॉन जैसे दिखने वाले स्कूटी को। कुछ लोगों को लगेगा कि मैं हेट कर रहा हूँ या इंसल्ट कर रहा हूँ, बट नहीं, मैं एज ए कस्टमर बात कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे अगर कोई स्कूटी खरीदनी है तो मैं इसको नहीं खरीदूंगा, मैं iQube खरीद लूँगा। और आपका इस स्कूटी के बारे में क्या विचार है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आप क्या सोचते हैं कि हीरो को नई बाइक्स बनानी चाहिए या ऐसी बेकार सी स्कूटीज़ को इंडिया में 2019 में लॉन्च करना चाहिए? सो हैव अ नाइस डे, टेक केयर, बाय बाय। Thanks for watching. Don't forget to subscribe and click here for more awesome videos.